हाय फ्रेंड, मैं अंकित अभी आप लोगों को बताने वाला हूँ। ये महिंद्रा का जीरो बेटर है। इसमें गियर बॉक्स से आवाज़ आ रहा था। इसको मैंने खोल के देखा तो ये क्रोन वाला तेल शाफ्ट वाला वायरिंग टूटा हुआ था। अगर आप लोग मेरी चैनल पर पहली बार आए तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे के बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोगों को जल्दी मिलता रहेगा। ये यहाँ का वायरिंग टूटा हुआ था, इसका जो 32-207 का वायरिंग लगता है। ये इसका शाफ्ट है तेल क्रोन वाला, यहाँ का वायरिंग टूटा हुआ है। ये वायरिंग को हम चेंज करेंगे और इसका ऑयल चेंज करेंगे, ये कंप्लीट हो जाएगा। इसीलिए ये आवाज़ दे रहा था। ये वायरिंग चेंज करने के बाद इसको फिट करेंगे अच्छी तरह से, और ये शाफ्ट पले ना रहे इसके लिए सीम पत्ती इधर उधर करना पड़ता है। नया वायरिंग डालने के बाद पले नहीं रहेगा। थैंक यू दोस्तों। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।